हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल मेगाज हेल्थ एंड ब्यूटी कॉर्नर में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी रेमेडी। इस रेमेडी के इस्तेमाल से सर्दी खांसी में होने वाली समस्याओं से आपको निजात मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, सर्दी का मौसम है और सर्दी खांसी सभी को बहुत परेशान करती है, लेकिन अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करेंगे तो आपको सर्दी खांसी की समस्या नहीं होगी। इसको बनाना बहुत आसान है और बच्चों को, बड़ों को, सभी को आप इसको दे सकते हैं। केवल ध्यान रखना है तो इसकी मात्रा का। जी हाँ दोस्तों, चलिए देखते हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पर गैस पर मैंने एक पैन रखा है, उसमें हम ऐड करेंगे 1 चम्मच काली मिर्च। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। काली मिर्च का जो तासीर होती है वो गर्म होती है, जो हमारी खांसी में बहुत फ़ायदा करती है। काली मिर्च में हमारे एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसमें विटामिन सी होता है और ये इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के भी काम आती है। जी हाँ, बहुत सारे गुणों से भरपूर होती है काली मिर्च। इसका इस्तेमाल आज हम करेंगे। साथ ही साथ हम लेंगे लौंग। 1 चम्मच मैंने यहाँ पर ली है काली मिर्च और 1 चम्मच ही मैंने यहाँ पर ली है लौंग। जी हाँ दोस्तों, लौंग के भी बहुत अधिक फायदे हैं, आप सभी लोग जानते हैं। लौंग ये भी हमारे इम्यूनिटी पावर बढ़ाती है और सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदा करती है। लौंग और काली मिर्च दोनों की तासीर गर्म होती है और सर्दी खांसी में हमारी दोनों चीज़ें बहुत फ़ायदा करती हैं। इनको हम थोड़ा सा लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने सिम कर दिया है। इनको लगातार चलाते हुए हमें भून लेना है। आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का धुआं आने लगा है, तो हमारी काली मिर्च और लौंग अच्छे से भुनकर तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब इसको हल्का सा ठंडा करके हम पीस लेंगे। देखिए, मैं इसको लगातार चला रही हूँ जिससे कि ये ना जल जाए। देखिए, मैंने इसको ठंडा करके पीस लिया है। इसका एक बहुत ही बारीक सा पाउडर बनके हमारा तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं, केवल इस रेमेडी के इस्तेमाल से ही आपकी जो सर्दी खांसी की समस्या है दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही हमें इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है। जी हाँ दोस्तों, इसमें हमें ऐड करना है नमक, सेंधा नमक। यहाँ पर मैंने लिया है सेंधा नमक। इसके अंदर हमें सेंधा नमक ऐड करना है। आधा चम्मच मैंने सेंधा नमक लिया है। आप सभी लोग जानते हैं कि सेंधा नमक खाने के हमारे शरीर के लिए कितने फ़ायदे हैं। जी हाँ, ब्लड प्रेशर में, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनमें हम सेंधा नमक का इस्तेमाल करते हैं। आयुर्वेद में इस नमक को बहुत ही फ़ायदेमंद बताया गया है। आपको इसे लेना कैसे है? इसे हम लेंगे दोस्तों शहद के साथ। जी हाँ, शहद आप कोई भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। इसको आपको क्वांटिटी के हिसाब से शहद के साथ मिलाकर लेना है। अगर आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो उसे 1 चुटकी के बराबर ही दें। अगर आप उसको 1 साल से छोटा बच्चा है तो उसको शहद के साथ मिलाकर इतना ही चटाएं। दिन में 2 बार आप इसको चटा सकते हैं। उससे थोड़ा बड़ा बच्चा है तो आप उसको 2 चुटकी के बराबर दे सकते हैं। और एडल्ट के लिए आप इसकी आधा चम्मच लें और शहद के साथ मिलाकर इसको सुबह और शाम इसका सेवन करें। आप देखेंगे कि इसके इस्तेमाल से आपकी जो खांसी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आपको इसमें बहुत राहत मिलेगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें।